गिरलिंगटन डीएस सिरप के बारे में हम जानेंगे। गिरलिंगटन डीएस कैसे काम करती है। देखिए, ये खांसी के लिए बेस्ट दवा है और आपको 1 से 2 खुराक में ठीक हो जाती है। बलगम वाली जितनी भी खांसी होती है, या सीने में कफ जम गया या बलगम निकलती है या सूखा खांसी होती है, आपको नाक से पानी जाता है, तो उसमें ये कफ सिरप बहुत जल्दी ही राहत मिलता है। आपको ये कफ सिरप किसी भी मेडिकल स्टोर पर आपको मिल जाएगी। 152 MRP है और बहुत अच्छा कफ सिरप है, किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी। और ये दवा जो है 15 मिनट के अंदर ही काम करना चालू कर देता है। और किसी व्यक्ति को खांसी होता है तो आप ये दवा मेडिसिन यूज कर सकते हैं। धन्यवाद।